वाहेगुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। जुगो जुग अटल धन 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 साहेब। सतगुरु जी गुरु ग्रंथ साहिब महाराज, जिन्हों का अंचल पल्ला लाड़ सानू सारियां नू फड़ाया है, दशमेश पिता गुरु गोबिंद सिंह सच्चे पातशाह महाराज जी ने, बहुत सारे गुरु घरां दे विच दोहरा पढ़ते हैं। धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी सेज माई ऑर्डर टू ऑल सिक्स, यू आर गुरु इज गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी फॉर एवर आफ्टर मी। साढ़े तो बाद विच तुहाडा कोई गुरु है तो वह है धन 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 गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी। तुसीं इन्हां नूं मनना, इन्हां दे विच्चों पवित्र पावन गुरबाणी जो पढ़ोगे, इन्हां अखां दे नाल, इस जीभा दे नाल, जबान दे नाल, रसना दे नाल, अते अपने ही कन्नां नाल सुणोगे, तुहाडा दुनिया दे विच आना सफला हो जाएगा। जिवें पवित्र पावन गुरबाणी दे विच हुक्म हन, असीं क्यों आए हाँ दुनिया ते, आयो सुनन पढ़न को बाणी, इन्हां कन्नां नाल गुरबाणी सुनन वास्ते अते अखां ते जीभ नाल, टंग नाल, रसना नाल पढ़न वास्ते। वह गुरबाणी जो कन्नां दे नाल सुनते हाँ, भावें आप बोल के पाठ करिए, आप बैखरी राही उच्चा बोल के बोल बोलीए गुरबाणी दे, वह बोलों का ज्ञान अंदर उतर जाता है, गुरबाणी का ज्ञान अंदर आ जाता है, अंदर दीवा बल पैंदा है। हुक्म होया सी साध संगत का, क्योंकि संगत गुरु का रूप है, जिन्हिया भी संगत गुरु घर आउंदियां हन, सतगुरां दे हुक्म हन, विच संगत हर प्रभ वसे जीओ। हर प्रभ जी, वाहिगुरु जी, अकाल पुरख जी, परमेश्वर जी, बड़े नाम हन परमात्मा दे, निरंकार जी दे, सिरजनहार जी दे। ਉਹ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਸਦੇ ਹਨ, ਹਰ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਸ ਰਹੇ ਹਨ। ਘੱਟ ਘੱਟ ਮੈਂ ਹਰ ਜੋ ਵੱਸੈ ਸੰਤਨ ਕਹਿਓ ਪੁਕਾਰ, ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਨੇ ਪੁਕਾਰ ਪੁਕਾਰ ਕੇ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਸਭ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਭਾਈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵੱਸ ਰਹੇ ਹਨ। ਘੱਟ ਘੱਟ ਮੈਂ ਹਰ ਜੋ ਵੱਸੈ, कोई हिरदा कोई दिल उन्हां तों खाली नहीं, नब्जां चल रही हैं, दिल धड़क रहे हैं, साह आ रहे हैं। ये साह कित्थों आ रहे हैं? ये अकाल पुरख वाहिगुरु जी वल्लों साह आ रहे हैं, जदों दा मां ने जन्म दिता है। साह आउंदे जांदे पए हैं, मन ਅਤੇ ਖਿਆਲਾਂ ਨੂੰ, ਬਿਰਤੀਆਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਦੀਆਂ ਬਿਰਤੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਪਾਣੀ ਦਾ ਫੁਆਰਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਜਲ ਫੁਆਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਉਹ ਗਿਣਤੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ।
ਜਿਵੇਂ ਫੁਹਾਰਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਤਿਵੇਂ ਰਾਤ ਦਿਨ ਸੋਚਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਹਨ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਘਾਟ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਨਾ ਸੁਣਨ ਕਰਕੇ, ਨਾ ਸਮਝਣ ਕਰਕੇ ਸੋਚਾਂ ਹੀ ਸੋਚਾਂ, ਸੋਚਾਂ ਹੀ ਸੋਚਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਜੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਸੁਣੇ ਤੇ ਸਮਝ ਪੈ ਜਾਵੇ, ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ। ਇਹ ਬੰਦਿਆ, ਇਹ ਬੰਦੀ, ਜੇ ਲੱਖ ਵਾਰ ਵੀ, ਲੱਖਾਂ ਸੋਚਾਂ ਵੀ ਤੂੰ ਸੋਚੇਗਾ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀਆਂ। ਪੂਰੀਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਉਹੀ ਉਹ ਸੋਚਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਹਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਤ ਕਰਤਾਰ ਜੀ ਨੂੰ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਹਨ। ਤੂੰ ਕਹਿ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਕਹਿ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸੋਚ ਆਪੇ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਜ ਦਾਸ ਨੇ ਲਿਆ ਹੈ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਨੇ, ਸੇਵਕ ਨੇ, ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਨੇ। ਅੰਗ ਹੈ 624। ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ। ਜੇ ਤੁਸਾਂ ਘਰ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਲੈਣੇ 624 ਅੰਗ ਤੇ 624 ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਰਾਗਾਂ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਰਾਗ ਸੋਰਠ ਹੈ। ਰਾਗ ਪ੍ਰੇਮ ਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਦੋ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਰਾਗ ਤੇ ਦਵੇਸ਼। ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਉਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ। ਸਾਹਿਬ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਸਮੇਸ਼ ਪਿਤਾ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨਾਲ ਵੀ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰੋ। ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਉਹ, ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਕੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ, ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਕੇ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਬਾਗ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਜੀਵਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਘੱਟ ਵਿੱਚ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਤੱਕਿਆ, ਦੇਖਿਆ। ਮਨ ਸ਼ਾਂਤ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਮਨ ਟਿਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਮਨ ਮੰਨ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨੂੰ। ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਉਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਰਾਗ ਹਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈ, ਇਹ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦੇ ਹਨ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨਾਲ। ਤੇ ਰਾਗ ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਰਾਗਾਂ ਵਿੱਚ ਭਿੱਜ ਕੇ ਮਾਲਕ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ, ਤਾਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਾਗ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪ੍ਰੇਮ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸ਼ਰਧਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਪਦੇ ਹਨ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁੱਖ ਤੋਂ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸਾਡੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ। ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਸੋਰਠ ਫਿਫਥ ਮਹਿਲ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਗੁਰੂ ਪੂਰੇ ਹਨ, ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਹੈ ਪੂਰਾ। ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਜੋ ਗੁਰੂ ਹਨ। ਗੁਰਪੂਰਾ ਜਿਨ ਸਿਮਰਿਆ ਸਹੀ ਭੈ ਨਿਹਾਲ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਅਰਾਧਨਾ ਕਾਰਜਿਆ ਵਿਰਾਸ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਪੂਰੇ ਗੁਰੂ ਹਨ, ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਹਨ, ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ, ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਹੈ ਪੂਰਾ।
जदों सेवा करिए गुरु घर विच आके, जदों संगत भी भिज के सेवा करिए, मन भिजना चाहिए है। जे मन पत्थर वर्गा है तो पत्थर अंदरों नहीं भिजते होंगे, उपरों भिज जाते हैं पर पत्थर अंदरों नहीं भिजते। अंदर भिजना चाहिए है। फिर पूरे सतगुरु जी कृपा ही कर देंगे, कृपालु हैं, घर ते परिवार ते बच्चियां ते संसार विच जिथे रहिंदे हां, इस शरीर ते दया कर देंदे हन। गुरु पूरे हन, जो कुछ भी गुरु महाराज जी ने बंदे वास्ते बंदी वास्ते जीवां वास्ते कीता है वो पूरा कीता है। बंदा अपने आप नू एवें कहिंदा है मैं अधूरा हाँ। जे तू गुरु दे लड़ लगा होया है ऐ मना, जे तू गुरु की सेवा करदा है तो अपनी जिंदगी वाल तक किन्ना सोहना शरीर तैनू दिता है, काया बॉडी तैनू दिती है, देह दिती है, धी पुत्र दिते हैं, पुत्र पोतरे दोतरे किड्डा कुटुंब परिवार माता पिता दादी दादा किन्ना कुछ दिता होया है, पूरे गुरु ने पूरी कीती हुई है। गुर पूरे कीती पूरी, जपो वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु जी, सतनाम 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 जी। गुर पूरे धन गुरु नानक साहब जी, दशमेश पिता गुरु गोबिंद सिंह सच्चे पातशाह जी, गुरु ग्रंथ साहब जी, अकाल पुरख वाहिगुरु जी पूरे गुरु हैं, सतगुरु हैं, सच्चे गुरु हैं, जिन्हां ते नां ते बनी हुई है सत श्री अकाल। अरदास तो मगरों जदों अरदासिया सिंह कोई भी होवे बोलता है, भावें घरां विच भी तुसीं बोलो बोले सो निहाल, ते संगतां लखां करोड़ां हज़ारां जिन्नियां भी खलोतियां हन सब कह दिंदियां हन सत श्री अकाल, वाहिगुरु जी इज़ ट्रू, अकाल पुरख वाहिगुरु जी सच्चे हन, बाकी सब कुछ झूठा है। गुरु पूरे हन, गुर पूरा पूरी ताकी कला। गुरु महाराज ने ते साडे नाल पूरी कीती है, ये हुण असी देखना है असी अपना फर्ज निभाया है कि नहीं निभाया, असी नाम जपया है सतनाम श्री वाहिगुरु जां नहीं जपया, असी जिंदगी ते पूरी कीती है पर सेवा पूरी कीती है कि नहीं कीती। गुरु ने ते साडे नाल पूरी कीती है, नौं धीआं घर परिवार सोना चांदी महल माड़ियां हाथी घोड़े अजकल मोटरां कारां हन सब कुछ दिता है मालिक ने, पूरे गुरु ने साडे नाल पूरी कीती है। अपने अंदर झात मारनी है असा सेवा कीती है कि नहीं कीती, असा गुरु नाल प्रीत कीती है कि नहीं कीती। जिन्ह ने कीती है उन्होंने आख दिता है साची प्रीत हम तुम स्यों जोरी, तुम स्यों जोर अवर संग तोरी। जिन्हों ने प्यार किया है अपने गुरु नाल उन्होंने कह दिता है प्रीत प्रीत गुरिया मोहन लालना। गुर पूरै कीती पूरी, गुर पूरै कीती पूरी। वाहिगुरु धन गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं द परफेक्ट गुरु हैज मेड मी परफेक्ट। अगों सतगुरु जी फरमाते हैं प्राव राव रहा पर पूरी, प्राव राव रहा पर पूरी, प्राव राव रहा पर पूरी, प्राव राव रहा पर पूरी। प्राव
नाम परमेश्वर जी का है, अकाल पुरख जी का है। बड़े सुंदर हैं मेरे सुंदर कहो मिले कित गली। गुरु भी सुंदर हैं जड़े प्रभु नूं मिलाउंदे हैं। गुर सुंदर मोहन पाए करे हर प्रेम बाणी मन मारे, मन नूं प्रेम दा तीर वज जांदा है। ओ प्रभ वाहिगुरु जी, अकाल पुरख जी, परमेश्वर जी, निरंकार जी, जिवें धन गुरु नानक साहब जी फरमाया करते सन, जे कोई पुछदा सी तुसी कौन हो ते सतगुरां ने फरमा देना असी नानक निरंकारी हाँ, अकाल पुरख जी निरंकार जी नूं मनण वाले। धन गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, प्रभ रव रहा भरपूरी हर थां ते मालक रह रहे हैं, हर थां ते मौजूद हैं। जदों असी बाहर अंदर जाते हाँ, गड्डिया मोटरां विच, जहाजां विच, एवरीवेयर जिथे किथे दी सहनाले, उदों भी साढ़े नाल ही हुंदे हन। पूरी दुनिया दे विच, पातालां दे विच, आकाशां दे विच, पातालां पाताल लख आगासां आगास, उत्थे भी जिहड़े जी रह रहे हन उहनां दे विच भी प्रभ रव रहे हन, रह रहे हन अकाल पुरख जी परमेश्वर जी, भरपूर हन हर थां ते। उन्हां दा नाम जपना है सतनाम श्री वाहिगुरु जी। वह हर जगह सानू तक भी रहे हन, वेख भी रहे हन, सानू भुलेखा है सानू कोई नहीं देखता, पर वो देख रहे हन। उन्हां तो असीं कुछ नहीं छुपा सकते, लुका सकते। गुरबाणी पढ़िया करो, जिस पास लुकाइंदड़ो, लुकाइंदड़ो कहिंदे ने, ऐ बंदिया ऐ बंदी तू लुकोंदा है छिपाउंदा है, जिस पास लुकाइंदड़ो सो वेखी साथे, वह तो तेनू तेरे कोल ही है, तेरे अंदर ही है, वह तो तेरे सावा रूप होके अंदर ही बैठा है, तेनू तक रहा तू की पिया करता है। वह भरपूर है सब जगह ते, रब रहा भरपूरी। दुनिया ते रात पै सकती है, तेरी जवानी विच पापा अपराधां दी रात पै सकती है बंदिया ऐ बंदी, पर वह रब रूप हन, सूरज रूप हन। वह अकाल पुरख वाहिगुरु जी का अपना सूरज जिहड़ा है, वह तो छिपदा ही नहीं, सदा चानण रहिंदा है। उहदे विच कौन की करदा है उन्हां नूं सब कुछ दिसदा है। रब भी सूरज नूं आख्या जांदा है। धन गुरु अर्जन देव महाराज जी एक्सप्लेन इन द गुरबाणी, गॉड इज टोटली प्रवेडिंग एंड परमिटिंग एवरीवेयर। खेम कुशल भया इस नाना, खेम कुशल भया इस नाना, वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। खेम कुशल पया इस नाना, खेम कुशल जिन्हों कही दा आत्मक आनंद, मन की अंदरली खुशी, आनंद साहब दे पाठ ते बहुत करते हाँ, पर आनंद पया मेरी माए सतगुरु मैं पाया। जब सतगुरु दे लड़ लगो तां आत्मक सुख आनंद मिलता है। नेत्र बंद करके बंदा जुड़ जाता है, बिना टंग तो जबान तो बोलन तो स्वासा नाल जपदा है सतनाम श्री वाहिगुरु जी। बोलन की लोड़ नहीं,
गुरबाणी पढ़िया करो बिन जेहवा विदाउट टंग। जो जपै हे आए कहिंदे ने हिरदे नूं, जिथे पसंती बाणी है हिरदे विच जपो सतनाम श्री वाहिगुरु। क्योंकि जबान ने ते जपना नहीं, जे जपदी है ते भागां वाली है, अपनी सोभा लैण वास्ते रौला पाउंदी है जपदी है। उन्हूं बैखरी कहिंदे हन, चार बाणियां हुंदियां हन। बैखरी उच्चा बोल के बोलना, मधमा गले नाल गुण गुणों रे गुणाउंदे रहना। अपने किचन विच प्रशादा बनाउंदियां गुण गुणाउंदे रहना। पसंती अपने दिल विचों बोलदे रहना, सावां दे नाल सतनाम श्री वाहिगुरु। परा जिथों मां दा सिंबल धुनी, जिथों नाड़ू कटिया है, जदों ढिड हिलदा है, उहदे नाल भी सवासां नाल जपिया जांदा है। उत्थे परा बाणी है, किसी नूं पता नहीं लगता, ना पसंती दा ना परा दा, जड़ा जपदा है उहनूं ही पता लगता है। धन गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, खेम कुसल भया इस नाना, आत्मक आनंद आ गया, सुख मिल गया जदों मन का इशनान हो गया। प्यारे देह का इशनान तो सारे कर लेंगे हाँ, देह तो सारे धो लेंगे हाँ, पर मन की मैल नहीं जाती, वैर विरोध नहीं जाते, धोखा धड़ी नहीं जाता, बुरियाईयां नहीं जांदियां मन विचों। देही धोए ना उतरस मैल, गुरबाणी ते मन दी मैल लौंदी है। यह जिहड़ा शब्द है, गुरपूरे कीती पूरी, गुरु पूरे पूरी कर देंदे हन, बंदे नूं बंदा बना देंदे हन, सीधे राह बंदी नूं बंदे नूं ला देंदे हन। नाम जपण वाल, सेवा सिमरन बंदगी करन वाल, संगत दी सेवा करन वाल, गुरु दी सेवा नाल मन जुड़ जांदा है। देह दा इशनान भी कराउणा है, उहदे नाल मन ते तन, क्योंकि दो इकट्ठे ने, मन भी ते तन भी। जे तन है ते मन है, जे मन है ते तन है। याद रखना, मन ने चला जाना, तन ने नहीं जाना, तन ने इत्थे रह जाना है। इस करके जिन्नी इहदे कोलों सेवा लई जावे, हत्थां तों लै लैणी चाहीदी है। इन्हां अखां नाल गुरु दे जिन्नी वारी भी दर्शन हो जाण, गुरु दे कर लैणे चाहीदे हन। इन्हां कन्नां नाल जिन्नी भी गुरबाणी सुनी जावे, सुन लैणी चाहीदी है। इन्हां पैरां नाल जिन्नी वारी भी गुरु घर जाया जावे, जा लेना चाहिए है। मुड़ के ये इत्थे ही रह जाने हन, नाल नहीं जाने। कर इसनान सिमर, प्रभ अपना मन तन भय रोगा। मन ते तन ये दोवें बीमार रहिंदे ने, तन नूं भी 100 बीमारियां ने, बॉडी नूं, कायां नूं, देह नूं, शरीर नूं। मन नूं भी बड़ियां बीमारियां ने, जिहड़ा बंदा किसी नूं दसदा नहीं, अपने अंदर ही खपदा रहिंदा है, ये की हो गया। किसी नूं जाहर नहीं करता, पर अंदर अंदर उन्हूं सारा पता है। जो बीमारियां मन नूं लगियां हुई हैं, वो सारियां बीमारियां मगरों लै जांदियां हन, तन दियां भी मन दियां भी। जदों बाहरले इशनान दे नाल मन दा इशनान भी हो जावे, मन दा इशनान तां होवेगा जे केसां विच जल पाउण लगे आखांगे धन गुरु रामदास महाराज जी, तुसीं पहुँच जाओगे दुख भंजनी साहिब जी दी बेरी थले, हरिमंदर साहब पहुँच जाओगे। खेम कुसल भया इस नाना, खेम कुसल भया इस नाना। जदों मन दा इशनान हो गया, तन दा ते करना ही करना है, पर मन दा तां होवेगा जे गुरु दा नां लवांगे। जिवें दरबार साहब जाईदा है, इशनान करन लग्गियां संगल फड़ के चुभे मारी देने ते मूंह मलो मली निकल जांदा है। धन गुरु रामदास जी एक एक चुभा मारीदा है,
सरोवर दे विच नाल ही मूँह कही दा धन गुरु रामदास जी, वह इशनान सफला हो जाता है, वह इशनान मन का हो जाता है, मन धोता जाता है, साफ हो जाता है। घर भी इशनान करो अपने बाथ दे विच, नहीं जा सकता फिजिकली बंदा, बॉडी नहीं जा सकती हरिमंदर साहब हर वेले, सीस विच जल पाओ, जदों टब विच बैठे अपना जल पाओ सिर ते, मूँह निकले धन गुरु रामदास जी तुसी पहुँच गए, दुख भंजनी साहिब जी दी बेरी थले जाके इशनान करन लग पए, तुहाडा मन ते तन दा इशनान सफला हो गया। दो इशनान याद करिया करो, कला देह दा इशनान नहीं हुंदा, मन दा भी हुंदा है, तां जाके मन दियां मैलां लैंदियां हन, मन दे पाप लैंदे हन, मन चो बुरियाईयां जांदियां हन, मन चो धोखे जांदे हन, मन चो वैर जांदे हन, मन चो विरोध जांदे हन। दुनिया इक्को इशनान करदी है तन दा, मन दा कौन करेगा, मन नूं कौन धोवेगा। आनंद साहिब ते पढ़ लिया, विचों समझिया नहीं मन धोवो सबद लागो, हर सिंह रहो चित लाए, मन ते धोता ही नहीं। जे तन ते मन धो लिया ते सतगुरु जी फरमाते हैं धन गुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह जी, खेम कुसल भया इसनाना, जदों दिलों इशनान हो गया दोवां दा, आत्मक आनंद मिल जाता है। विद जोय एंड प्लेजर, धन गुरु अर्जन देव महाराज जी सेज आई टेक माई प्योरीफाइंग बाथ, गुरु साहब सारियां लई कह रहे हैं। पार ब्रह्म विटहो कुर्बाना, पार ब्रह्मान अकाल पुरख जी, परमेश्वर जी, निरंकार जी, वाहिगुरु जी, विटहो उन्हों तो कुर्बान कुर्बान जाइए, जिन्हां ने सानू गुरु मिला दिते, धन गुरु नानक साहब जी मिला दिते, आनंदपुर साहब जी दे वासी धन गुरु गोबिंद सिंह साहब जी नू मिला दिता, जोगो जोगा टल धन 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 गुरु ग्रंथ साहब जी दे लड़ ला दिता, जिथे साडा घर है उत्थे साडा गुरुद्वारा साहब है, उत्थे जाना सिखा दिता, इस करके अपने गुरु तो कुरबान कुरबान जाइए। आई एम ए सैक्रीफाइज टू द सुप्रीम लॉर्ड गॉड, अकाल पुरख जी तो सदके सदके जाइए। वाहिगुरु ना मेहर करन ते गुरु का मिलाप नहीं हुंदा। गुर के चरण कवल रिद धारे, गुरु महाराज जी के चरण जड़े हैं करोड़ा गंगा वर्गे हैं, गुर के चरण तीर्थ कोट गंगा, अपने दिल विच धारण करो गुरु के चरण, जदों मत्था टेको समझो मत्था गुरु के चरण कमलों विच लग गया, उन्हां चरण कमलों नूं गुरु के चरण कमलों हर वेले अपने रिद धारे अपने हिरदे विच धारण करके रखना है, सारी दिहाड़ी सुखां नाल लंघ जाएगी। धन गुरु अर्जन देव जी सेज आई एन श्राइन द लोटस फीट ऑफ द गुरु विद इन माई हार्ट। बिघन न लागे तिल का कोई, कारज सगल सवारे, रब दे लड़ लगियां, गुरु दे लड़ लगियां, गुरबाणी पढ़ियां, सिमरन कीतियां, सेवा कीतियां, दुख दख सब भज जांदे ने, बिघन बिनासन सब दुख नासन, सतगुर नाम दृढ़ाया, सतगुरु जी नाम पक्का करवा दिता गुरु महाराज जी ने, जपया करो सतनाम श्री वाहिगुरु जी। तिल जिन्ना भी कोई बिघन नहीं लगता, दुनिया के कार्ज सारे बड़े कार्ज होंदे ने, धियां पुत्रां दे विआह, घर परिवार, बाल बच्चे, संसार विच रहना, सोना चांदी, अजकल कारां मोटरां हन कीमती तो कीमती, पहलां लोकां कोल हाथी होया करदे सन, राजिआं महाराजिआं कोल बड़े कार्ज होंदे हन दुनिया ते, ओह सारे ही सतगुरु सवार दिंदे हन, फिर कर बैसो हो हरजन प्यारे, सतगुर तुमरे काज सवारे। तिल जिन्ना भी कोई विघन नहीं पैंदा, पर वो तां जे साड़ी बंदगी विच कोई विघन ना पवे, असी रहराज साहब जी का पाठ किते भी करिए, थले बह के करो, गुरु की हजूरी विच करो, अरदास करो महाराज दे अगे, अमृत वेले जपजी साहब जी का पाठ करो,
ਕਿਤੇ ਵੀ ਬਹਿ ਕੇ ਕਰ ਲਵੋ ਪਰ ਅਰਦਾਸ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ, ਜੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੈ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕਰੋ ਅਰਦਾਸ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ। ਸਾਡੀ ਬੰਦਗੀ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੀ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਵਿਘਨ ਨਾ ਪਵੇ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵਿਘਨ ਨਾ ਪਾਈਏ, ਨਿਰੰਤਰ ਸੇਵਾ ਦਿਲੋਂ ਕਰਦੇ ਰਹੀਏ ਅਤੇ ਤਾਂ ਤਿਲ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੰਮਾਂ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਕਾਰਜਾਂ ਵਿੱਚ, ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਵਿੱਚ, ਘਰ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਕੋਈ ਵਿਘਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਸਾਰੇ ਕਾਰਜ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹ ਸਵਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਰਹਾਓ ਧੰਨ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਸੇਜ਼ ਨੋਟ ਈਵਨ ਦਾ ਟਾਈਨਿਸਟ ਅਬਸਟਿਕਲ ਬਲੋਕਸ ਮਾਈ ਵੇ, ਆਲ ਮਾਈ ਅਫੇਅਰ ਆਰ ਰਿਜ਼ੋਲਵਡ। ਪੋਜ਼। ਮਿਲ ਸਾਧੂ ਦੁਰਮਤ ਖੋਏ, ਪਤ ਤੇ ਪੁਨੀਤ ਸਭ ਹੋਏ। ਜੋ ਜੋ ਸੰਗ ਮਿਲੇ ਸਾਧੂ ਕੇ, ਇੱਥੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਗੁਰੂ ਸਾਧੂ ਰੂਪ ਹਨ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦਸਮੇਸ਼ ਪਿਤਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਹੀ ਗੁਰੂ ਹਨ ਸ਼ਬਦ ਸਰੂਪ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਦੋਂ ਆ ਕੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਸਾਧੂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ, ਜੋ ਜੋ ਸੰਗ ਮਿਲੇ ਸਾਧੂ ਕੇ, ਤੇ ਤੇ ਪਤਿਤ ਪੁਨੀਤਾ। ਪਤਿਤ ਮਾੜੇ ਕਰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਭੈੜੇ ਕਰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਬੁਰਿਆਂ ਕੰਮਾਂ ਵਾਲੇ, ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਚੁਗਲੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਠੱਗੀਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਧੋਖੇ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਦੂਜਿਆਂ ਦਾ ਬੁਰਾ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਪਤਿਤ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਜਦੋਂ ਸਾਧੂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰ ਲਈ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ, ਦਸਮੇਸ਼ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦੀ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ, ਉਹ ਜੋੜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਉਹ ਦੁਰਮਤ ਮਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਭੈੜੇ ਸੋਚ ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ, ਭੈੜੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ, ਜੀਭਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਭੈੜੇ ਬੋਲ ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ, ਕੰਨ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਨਿੰਦਿਆ ਚੁਗਲੀ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਦੁਰਮਤ ਖੋ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਮਾਲਕ, ਗੁਰਮਤ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਕਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਮਾਂ ਦੀ ਅਕਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ। ਮਿਲ ਸਾਧੂ ਦੁਰਮਤ ਖੋਏ, ਦੁਰਮਤ ਖੋਟੀ ਮਤ, ਖੋਟੀ ਮਤ ਅਤੇ ਖੋਟਾ ਪੈਸਾ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਰੁਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਬੰਦਾ ਵੀ ਰੁਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਜਿਹਦੀ ਖੋਟੀ ਮਤ ਹੈ। ਮੀਟਿੰਗ ਵਿਦ ਦਾ ਹੋਲੀ ਸੇਂਟਸ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਐਕਸਪਲੇਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਗੁਰਬਾਣੀ, ਮਾਈ ਈਵਲ ਮਾਈਂਡਡਨੈਸ ਵਾਜ਼ ਰੈਡੀਕੇਟਡ, ਆਲ ਦਾ ਸਿਨ ਆਰ ਪਿਓਰੀਫਾਈਡ, ਪਤਿਤ ਪੁਨੀਤ ਸਭ ਹੋਏ। ਰਾਮਦਾਸ ਸਰੋਵਰ ਨਾਤੇ, ਸਭ ਉਤਰੇ ਪਾਪ ਕਮਾਤੇ, ਸਭ ਲਾਥੇ ਪਾਪ ਕਮਾਤੇ, ਗੁਣ ਗੋਬਿੰਦ ਨਿਤ ਗਾਈਐ, ਸਾਧ ਸੰਗ ਮਿਲ ਧਿਆਈਐ, ਮਨ ਬਾਂਛਤ ਫਲ ਪਾਏ, ਗੁਰ ਪੂਰਾ ਹਿਰਦੈ ਧਿਆਏ, ਗੁਰ ਗੋਪਾਲ ਆਨੰਦਾ, ਜਪ ਜਪ ਜੀਵੈ ਪਰਮਾਨੰਦਾ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਪ੍ਰਭ ਆਪਣਾ ਬਿਰਧ ਰਖਾਇਆ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸਮਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੈ, ਸ਼ਬਦ ਗੁਰ ਪੂਰੇ ਕੀਤੀ ਪੂਰੀ, ਪ੍ਰਭ ਰਵ ਰਿਹਾ ਪਰ ਪੂਰੀ, ਹਲੇ ਬਹੁਤ ਹੈ ਅੱਗੇ, ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਕਥਾ ਨਹੀਂ ਦਾਸ ਕੋਲੋਂ ਹੋ ਸਕੀ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਖਿਮਾ ਕਰ ਦੇਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ, ਸੰਗਤ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬਖਸ਼ ਦੇਣਾ, ਜੇ ਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਕਥਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਆਪ ਘਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰੋ। ਅੰਗ ਹਨ 624, 624, ਬੜਾ ਸੁੱਖ ਮਿਲੇਗਾ, ਬੜਾ ਸੁੱਖ ਮਿਲੇਗਾ ਮਨ ਨੂੰ ਪਿਆਰਿਓ, ਬੜਾ ਸੁੱਖ ਮਿਲੇਗਾ, ਜਪਿਆ ਕਰੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਦਾਸ ਦਿਲਬਾਗ ਸਿੰਘ ਪਾਸੋਂ ਜੀ ਵੀ ਐਲ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸੇਵਾ ਤੋਂ, ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸੇਵਾ ਕਰਾਈ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਕੁ ਸੇਵਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰ ਲੈਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ।